So, very warm good afternoon to Honorable Trustees of Vidya Bharati Trust Institution, respected Principal Dr. Piyush Jain Sir, Department Head Professor Chirag Sir, TNP Member of Electrical Department Tejas Mistry Sir, all staff members of Electrical Department, and dear students of our S.N. Patel Institute of Technology and Research Center, Umrak, myself Dr. Damayanti G. Badha, Training and Placement Officer of S.N. Patel Institute of Technology and Research Center, Umrak, welcome you all in behalf of our institute. Our institute organizes many technical events consistently for students' development in all the era. Today, Training and Placement Cell of our institute organizes this career for electrical engineer for electrical engineering students on this auspicious day. So here today with us, Vimal Sir, Mrudangini Ma'am, Kamakshi Ma'am, and so many dignitaries with us. So without wasting much time, I will request Professor Tejas Mistry Sir kindly give speaker introduction, sir, so our students can get the idea about the legend personality and they can gain knowledge from the expert, sir. Tejas Sir, please continue. I think there's an audible problem. Tejas sir, we are not hearing you. Tejas sir, we can't hear you. Damayanti ma'am, you can you help us here? We can't hear. We can't hear Tejas sir right now. Tejas sir, can you hear me? Hello. Hello Tejas sir. Tejas sir, can you hear me? Okay, I think Tejas sir, there is some like a voice issue from your end. So with your prior permission, I will like to introduce the Trivedi Institute, who is the one of the leading firm of skill development and training for students and various firms. This is called as a TIST, Trivedi Institute of Skill Development and Training. And they are helping students and many young minds to gain the, to enhance their knowledge in various fields. They are enhancing the different skill in a various field of engineering. And we got opportunity to interact with the Trivedi Institute with a very positive response. And here with us, industrial mentor of TIST, engineer Mr. Vimal Luhana sir, Mrs. Kamakshi Pandya ma'am, who is a career counselor of TIST, and also Mrudangini ma'am is there. So as we all know, there is a little audio problem, right? So here, I would like to welcome eminent speaker Mr. Vimal Luhana sir, Mrs. Kamakshi Pandya ma'am, principal sir Dr. Piyush Jain sir, no doubt our teachers sir having a little audio problem, sound problem, and dear students, that Mr. Vimal Luhana sir working as a senior executive training and development for Trivedi and Associate Technical Service Private Limited. He is currently heading the CSR initiative of Trivedi Group of Company's headquarter based in Vadodara, Gujarat. Sir is having 2,500 plus main days of technical experience in the field and currently working on hands-on work program under CSR initiative of Trivedi Group, which is approved by Gujarat Technological University GTU under Center for Continuing Education CCE. We are having another speaker,
So if there will be little interrupt like such technical issue, so here with sir, I will also welcome Mrs. Kamakshi Pandya ma'am. She had completed her BCom from Bhavnath College, Bombay University in 1989. She has enormous experience in the field of counseling as well as coordinating and also as an influent orator. Ma'am is an acknowledged and professional counselor since 14 plus years now. Not only is she an expert speaker and guide, but also conduct freelance seminar for the youth along with parents in order to guide them on various issues such as what they have, what students have to do after 10th and 12th standards, career by choice or not by the choice, generation gap, solution, team building, leadership quality, and many more qualities having a ma'am. Mrs. Kamakshi Pandya has worked with the reputed Institute of Vadodara for more than a decade now and still inspiring to make students' life very easy and their careers better. She had achieved award for best counselor in 2009-10, 10-11 and 11-12. Now, with these dignitaries, we are really feeling very overwhelmed with your presence, sir and ma'am. And now, please share your knowledge, your expertise with our students so they can get motivated and please clear their doubts. So now I hand over the session to sir and ma'am. Now platform is all yours. Thank you so much. Thank you, madam. Thank you so much. I was having a meeting right now, so I will taking just 10 to 15 minutes. I will just briefing out the roles and responsibilities and the career opportunities for electrical engineers right now. Yes, I will be presenting a small presentation. Could you see the screen? Yes. Okay, so we are Trivedi Institute of Skill Development and Training, a social initiative of Trivedi Group of Companies. We are working on a unique program that is hands-on work program, HOW program, for BE electrical engineering students. So we'll cut through the right now discussion and we'll come to the point, the career opportunities of electrical engineers right now. And that are roles for electrical engineers that are verticals. So koi bhi engineers aate hain, to kahan ka wo job bana sakte hain? So we'll be defining the jobs, defining the opportunities, and also defining the companies where they can get the job. So what are the roles and responsibilities? The roles refers to one's position on a team. Responsibilities refers to the task and duties of the particular job description. If any electrical engineer goes into the field, he doesn't know where he wants to go. He doesn't know where's the vertical. He doesn't know which skills he has to improve. अभी के जो बच्चे अगर स्टूडेंट्स बाहर जा रहे हैं उन्हें सिर्फ स्काडा वीएफडी और एचएमआई पता है, उन्हें पता नहीं अगर टेस्टिंग में मुझे जा सकता हूं, मैं एस्टिमेशन में जा सकता हूं, मैं बिजनेस डेवलपमेंट में जा सकता हूं, मैं परचेस में जा सकता हूं, मैं प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन में जा सकता हूं। तो ऐसे हमारे पास टोटल 25 to 26 वर्टिकल्स हैं जहाँ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स अपनी जॉब पा सकते हैं। सो वी बी गोइंग वन बाय वन, हम एक एक करके अलग अलग जॉब अपॉर्चुनिटीज पर जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट रूल्स पे जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट ड्यूटीज पे जाएंगे जहां इंजीनियर्स अपनी जॉब पा सकते हैं। फर्स्ट इज बिजनेस डेवलपमेंट। बिजनेस डेवलपमेंट का मतलब क्या? अगर कोई भी कंपनी है, हर एक कंपनी को अपना एक वर्टिकल चाहिए होता है जहां वो अपना बिजनेस डेवलप कर सकता है। अगर कोई भी स्टूडेंट है जिसके पास उसकी स्पीच अच्छी है, इफ यू कैन स्पीक परफेक्टली, इफ यू कैन रिप्रेजेंट द प्रोडक्ट or the services of an engineering company well, so you can get the opportunity in this vertical. कहाँ कहाँ इसकी job opportunities हैं? Consulting companies में opportunities हैं, telecommunication companies में opportunities हैं, और infrastructure companies में opportunities हैं। अगर कोई भी student को कहीं भी बीच में कुछ doubt या query हो कि वो लोग ये vertical के अंदर कैसे जा सकते हैं या Trivedi Institute कैसे उनको help कर सकता है, so please interrupt me in between only and ask their questions. Namindi ma'am, are you on the line? Yes, sir. Yes, sir.
If any students have any query about any vertical, they can ask in between only. Yes, sir. And sir, thank you for clearing that matter. And we will also appreciate in between Hindi language, so student will get more comfortable. And dear students, we are having legendary personality, okay? So just feel free to ask questions and doubt for your development and opportunities. We are with you only. And sir, we are online, but for interruptions avoiding, we are just muting ourselves, right? Okay, okay. Thank you, thank you. जैसे आपने बोला हम हिंदी में ले लेंगे. अब पहले आपकी अपॉर्चुनिटी है बिजनेस डेवलपमेंट. आपने जैसे बोल दिया कि जिसकी स्पीच अच्छी है, जो अच्छा प्रेजेंट कर सकता है, या कोई भी प्रोडक्ट आपकी सर्विसेज है अच्छी तरह से प्रेजेंटेशन आप कर सकते हैं या उसको सेल्स कर सकते हैं, तो आप यहाँ इस कंपनी में या इस वर्टिकल में जा सकते हैं. प्रोडक्ट रिलेटेड इंडस्ट्री है. इस वर्टिकल के अंदर हर एक इंडस्ट्री होती है. जैसे हमारे पास 1000 प्लस कंपनीज है, तो 1000 प्लस कंपनीज के अंदर ये वाला वर्टिकल हर एक कंपनी में होगा. ऐसा कोई वर्टिकल नहीं, ऐसा कोई कंपनी नहीं जिसमें बिजनेस डेवलपमेंट का वर्टिकल नहीं होता है. सेकंड आपका वर्टिकल है एस्टिमेशन डिपार्टमेंट. एस्टिमेशन डिपार्टमेंट में आपको कॉस्ट या प्लानिंग देनी पड़ती है. अगर कोई भी मेरा प्रोजेक्ट ऑपरेट हो रहा है तो उसको पहले से मुझे एस्टिमेट कर लेना पड़ता है. अगर मेरे पास 60-70 करोड़ का एक प्रोजेक्ट आ रहा है तो उसमें HT पैनल है, LT पैनल्स हैं, ट्रांसफॉर्मर्स हैं, केबल्स हैं, उसकी प्राइसिंग कितनी होगी, उसका कितना कोटेशन लगेगा, उसके कोट्स क्या होंगे, मैं कहाँ से उसको ऑर्डर देने वाला हूँ, वो सब डिपार्टमेंट एस्टिमेशन वाला संभालेगा. ये आप लोग प्रोजेक्ट और कॉन्ट्रैक्टिंग में वर्टिकल ले सकते हैं या PMC में ले सकते हैं. एस्टिमेशन में जाने के लिए आपका डेटा एनालिसिस स्किल्स काफ़ी अच्छा होना चाहिए. अगर आपके एनालिसिस काफ़ी अच्छे हैं या आप लोग स्किल्स कैलकुलेशन में काफ़ी अच्छे हैं, जैसे मेरे पास 100 किलोमीटर का केबल लगाना है, HT केबल लगाना है, तो HT केबल का मुझे कोटेशन लेना पड़ेगा, उसके कितने कोर होंगे, कितने रन जाने वाले हैं, कौन से कंपनी का केबल्स लगाना है, आर्मर कैसा होना चाहिए, उसके इंसुलेशन कैसे होने चाहिए, उसका प्राइसिंग निकालना पड़ता है. कौन सा प्राइसिंग का केबल मेरे लिए या मेरे प्रोजेक्ट के लिए सस्ता पड़ेगा और अच्छा पड़ेगा, ताकि क्लाइंट मुझे उसके पैसे प्रॉपरली दे पाए और मेरे बिल सारे प्रॉपरली निकाल पाए. तो इसमें कौन से स्टूडेंट्स आ सकते हैं जिसमें जिसका डेटा एनालिसिस स्किल्स अच्छा है, जो कैलकुलेशंस में अच्छे हैं, जो मैथ्स में अच्छे हैं काफी. नेक्स्ट आपका वर्टिकल है सेल्स एंड मार्केटिंग. बिजनेस डेवलपमेंट की तरह ही ये एक वर्टिकल है. बिजनेस डेवलपमेंट में आपको बिजनेस डेवलप करना रहता है, लेकिन सेल्स एंड मार्केटिंग में आपको सेल्स या मार्केट करना पड़ता है. जो आपकी प्रोडक्ट है या सर्विसेज है उसको मार्केट करना रहता है, उसके सेल्स करना रहते हैं. जैसे अगर मेरे पास एक सेल्स डिपार्टमेंट है और मेरी खुद की एक कंपनी है प्रतिपैजिंग सर्विसेज, उसकी सर्विसेज को सेल्स करना है, तो क्या करेंगे बंदे, बोलने में अच्छे हैं, सेल्स करने में अच्छे हैं, नेटवर्किंग में अच्छे हैं. जैसे कोई भी स्टूडेंट्स हैं जिनके काफ़ी सारे फ्रेंड्स होते हैं, मतलब वो क्या नेटवर्किंग कर रहे हैं. उसी तरह नेटवर्किंग आपकी इंडस्ट्रियल नेटवर्किंग होती है, प्रोफेशनल नेटवर्किंग होती है. अगर आप काफ़ी सारे बंदों को जानते हो इंडस्ट्रीज के अंदर, वो क्या करेंगे, क्रॉस मार्केटिंग करेंगे. मेरे पास एक स्विचगेयर का एक RMU है, रिंग मेन यूनिट, तो मैं किसी और कंपनी में जाऊंगा जहां प्रोजेक्ट्स का काम हो रहा है, तो मैं उस वहां पे फ्रेंड को क्या बोलूंगा, मेरे पास एक रिंग मेन यूनिट का पूरा एक प्रोफाइल आया है, सो यू कैन सेल इट. सो सेल्स एंड मार्केटिंग में कौन से बंदे जा सकते हैं जिसका नेटवर्किंग काफ़ी अच्छा हो, जो आउट परफॉर्मिंग हो, जो प्रेजेंटेशन स्किल्स में काफ़ी अच्छे हो. कहाँ कहाँ आपकी अपॉर्चुनिटीज हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज होती है. नेक्स्ट है आपका प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट. प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट मतलब परचेज डिपार्टमेंट. अगर आपको कोई भी चीज़ें खरीदनी है, जैसे मेरे पास एक प्रोजेक्ट आ रहा है 66 KV का. 66 KV में क्या लगेगा, आपके आइसोलेटर्स लगेंगे, HT पैनल लगेगा, LT पैनल लगेगा, ट्रांसफॉर्मर्स लगेगा, केबल्स लगेगा, केबल क्लैंप्स, लग्स, ऐसी हजारों आइटम्स लगेंगी. तो उसमें क्या करना पड़ता है, अगर आप कोई भी कंपनी में काम कर रहे हैं, अगर आपको कोई भी चीज़ें परचेज करनी है, तो आपको 3 कंपनीज का कंपैरिजन देना पड़ता है. तो प्रोक्योरमेंट या परचेज डिपार्टमेंट क्या करेगा, अगर आपको कोई भी चीज़ का इंडेंट मिल रहा है, मतलब कोई भी रिक्वायरमेंट मिल रही है, तो आप क्या करोगे, दूसरी कंपनीज को या दूसरे क्लाइंट्स को आप क्या करोगे, वेंडर्स को उसका कोटेशन भेजोगे या उसका इंक्वायरी भेजोगे, फिर उसका 3 कंपनीज का कोटेशन निकाल के आप आगे प्रोवाइड करोगे परचेस में, ताकि आप उस चीज़ को प्रोक्योर कर सको. कौन जा सकता है इसके साथ, जिसका इवेल्यूएटिंग पावर काफ़ी अच्छा हो, जिसका निगोशिएशन पावर काफ़ी अच्छा हो. जो अगर जैसे मेरे पास पैनल है, अगर 28-30 लाख की पैनल है, वो 27 लाख में पैनल ला सकता है HT पैनल, तो क्या होगा, वो प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट में जा सकता है. लेकिन आपके निगोशिएटिंग स्किल्स के साथ साथ आपके टेक्निकल स्किल्स भी अच्छे होने चाहिए. अगर मैंने बोल दिया आपको HT पैनल लाना है, लेकिन आपको पता ही नहीं कि HT पैनल में क्या क्या होता है, PCB है, अगर कोई भी एक्विजिशन पैनल है, अगर TNC स्विच है, क्या क्या उसके अंदर होना चाहिए, अगर वो ही नहीं पता है तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा. नेक्स्ट डिपार्टमेंट है आपका प्लानिंग डिपार्टमेंट. अगर कोई भी प्रोजेक्ट मेरा चल रहा है या कोई भी PMC कंपनी मेरी चल रही है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री चल रही है, तो प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए.
तो उसमें इंजीनियर्स प्लानिंग डिपार्टमेंट भी जा सकते हैं। प्लानिंग डिपार्टमेंट में बंदों को क्या करना पड़ता है, स्टार्टिंग से एंडिंग प्रोसेस, मतलब इंस्टॉलेशन कब होना है, कमिशनिंग कब होना है, टेस्टिंग कब करेंगे हम लोग, वो सारी प्रोसेसेस उनको देखनी पड़ती है। जैसे अगर मेरे पास ट्रांसफॉर्मर मुझे यहाँ से लेकर राजस्थान भेजना है तो उसका पूरा प्रॉपर प्लानिंग होगा, ट्रांसफॉर्मर को प्रोक्योर कब करना है, ट्रांसफॉर्मर को ट्रांसपोर्टेशन कब करेंगे, उसका लॉजिस्टिक कैसे करेंगे, उसका इंस्टॉलेशन कब करना है, कमिशनिंग कब करना है, टेस्टिंग कब करना है, वो सब प्लानिंग डिपार्टमेंट देखेगा। नेक्स्ट डिपार्टमेंट है आपका प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट। प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट क्या करेगा, सारे प्रोजेक्ट्स को एक साथ कोऑर्डिनेट करता है। अगर कौन सी चीज़ें कब होनी चाहिए, प्लान्स कब होने चाहिए, प्रोजेक्ट शेड्यूल से आपके वर्क आवर्स, बजट्स, एक्सपेंडिचर्स, मीटिंग्स कब होनी चाहिए, क्लाइंट्स के साथ मीटिंग्स कब होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें कौन देखेगा, प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन देखता है। नेक्स्ट चीज़ें आपका डिजाइन एंड डेवलपमेंट। अगर कोई भी कंपनी है उसके अंदर हर एक प्रोडक्ट या सर्विसेज होती हैं, क्लियर। जैसे अगर मेरा हो गया ट्रांसफॉर्मर की कोई कंपनी है मेरे पास, तो ट्रांसफॉर्मर आपका बनेगा कैसे, कोई आपके पास एक डिज़ाइन होनी चाहिए, तब आपके पास उसका ट्रांसफॉर्मर का प्रॉपर मैन्युफैक्चरिंग होता है। तो डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट में आपका क्या होता है, कोई भी स्टूडेंट है जिसके टेक्निकल फंडामेंटल स्किल्स काफ़ी अच्छे हैं, जिसको ईटैप आता है, ऑटो कैड आता है, ये दो या तीन सॉफ्टवेयर्स पे आपकी कमांड काफ़ी अच्छी है, तो स्टूडेंट्स क्या करेगा, इस वर्टिकल में वो जा सकता है। लेकिन डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट्स के लिए आपके सारे फंडामेंटल्स जैसे ट्रांसफॉर्मर्स हैं, एचटी पैनल, एलटी पैनल, केबल्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूल्स हो गए, उन सबके टेक्निकल पैरामीटर्स या टेक्निकल फंडामेंटल्स आपके क्लियर होने चाहिए। कहाँ का आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है इसमें, जैसे पीएमसी है, प्रोजेक्ट है, इसमें वास्ट अपॉर्चुनिटीज हैं जहाँ आप लोग अपनी करियर बना सकते हैं। नेक्स्ट है आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। अगर कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, जैसे केबल्स की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, ट्रांसफॉर्मर की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, एचटी पैनल, एलटी पैनल, केबल ग्लैंड्स, लग्स हो गया, केबल ट्रेज हो गए, इनॉर्मस अमाउंट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है काफ़ी सारी हमारे पास गुजरात में भी है, आउट ऑफ गुजरात भी हैं। तो इसमें क्या हमें ऑपरेटर्स चाहिए होते हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल मैथड्स के लिए ये होते हैं, आप अपनी करियर इसमें बना सकते हैं। लेकिन आपकी करियर इसमें क्या हो जाएगी, एक डिसएडवांटेज होता है इसमें मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में, अगर जैसे आप केबल की इंडस्ट्री में गए तो आप सिर्फ केबल की इंडस्ट्री में ही काम करोगे, आपको पता नहीं चलेगा कि पैनल्स कैसे बनते हैं, केबल क्लाइंट्स कैसे बनते हैं, केबल ट्रे कैसे बनता है। आप सिर्फ एक बार केबल्स के अंदर घुस गए तो फिर सिर्फ एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट के ही उसमें काम करेंगे, आप अपनी क्या बोलते हैं रोल या वर्टिकल आप चेंज नहीं कर पाएंगे इसके अंदर। नेक्स्ट है आपका टेस्टिंग डिपार्टमेंट। अगर कोई भी इक्विपमेंट है, अगर जिसको मैंने इंस्टॉलेशन किया है, कमिशनिंग किया है साइट के ऊपर या कोई भी इंडस्ट्री के ऊपर, उसमें टेस्टिंग इंजीनियर्स चाहिए होते हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम आ गया, ट्रबल शूट हो गया, कोई एरर आ गया, तो उसको सॉल्व कौन करेगा, टेस्टिंग इंजीनियर करेगा। टेस्टिंग इंजीनियर का मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट इक्विपमेंट्स को उसको देख उसको ट्रबल शूट करते आना चाहिए। जैसे पैनल्स हो गया, अगर कोई मेरे पास आरएमयू है या पैनल्स है, अगर उसमें कुछ वायरिंग प्रॉब्लम है या करंट पास नहीं हो रहा है या वोल्टेज ओवर वोल्टेज हो रहा है, तो उसको चेक कौन करेगा, टेस्टिंग इंजीनियर चेक करेगा। अब मेन एडवांटेज प्रॉब्लम क्या है, इसमें एडवांटेज क्या है, आपको सारी इक्विपमेंट्स का नॉलेज मिलेगा। और मेन डिसएडवांटेज क्या है इसको, आपको जिस शहर में या जिस साइट पे या जिस सिटी में कोई भी साइट है, आपको वहाँ जाना पड़ेगा। जैसे राजस्थान में साइट चल रही है, मद्रास साइट चल रही है, तो आपको वहाँ जाके आपको टेस्टिंग करनी पड़ेगी आपके घर पे या आपकी जहाँ आप लोग जैसे स्पेसिफिकली आप गुजरात में काम कर रहे हो या कोई स्पेसिफिकली इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, वहाँ पैनल्स में नहीं आएगी। जैसे इंडस्ट्री है मेरे पास 500 किलोमीटर दूर इंडस्ट्री है, पैनल वहाँ लगी हुई है, तो आपको टेस्टिंग के लिए वहाँ जाना पड़ेगा। तो अगर आप मेंटली प्रिपेयर्ड हैं तो आपकी वर्टिकल आप इसमें बना सकते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वालिटी। अगर कोई भी कंपनी है, प्रोजेक्ट कंपनी है या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, तो क्वालिटी इंजीनियर हर एक डिपार्टमेंट में होता है, हर एक इंडस्ट्री में होता है। क्वालिटी इंजीनियर क्या करेगा, अगर आपका कोई भी काम हुआ है तो क्वालिटी चेक करेगा, या का कोई भी मैन्युफैक्चरिंग है, पैनल्स है या कोई भी केबल्स लगा हुआ है, उसकी क्वालिटी चेक करेगा कि प्रॉपरली लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। नेक्स्ट है आपका लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट। लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट क्या करेगा, एज अ स्टोर, आपके सारे मैन्युफैक्चरिंग या कोई भी ट्रांसफॉर्मर्स है, पैनल्स हैं, केबल्स हैं, जिसको हम लोग स्टोर करते हैं। अब हर एक इंडस्ट्री का एक लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट होता है। जैसे पैनल इंडस्ट्री है तो एचटी पैनल या एलटी पैनल की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री होगी, उसके छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, जैसे टीएनसी स्विच हो गया, उसके आउटर फैब्रिकेशन हो गया, उसका बैकडोर हो गया, स्विच हो गया, टीएनसी स्विच हो गया, छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, तो उसका लॉजिस्टिक करते हैं, उसका स्टोर करते हैं, उसकी इन्वेंट्री मेंटेन करनी होती है उनको। अगर कोई भी स्टोरेज कैपेसिटी में है, कोई भी स्टूडेंट इसमें एक अपनी वर्टिकल बना सकता है। नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर मतलब एक खुद का बिजनेस खोलना। अगर आप जैसे भी सोलर इंडस्ट्री चल रहा है,
तो सोलर इंडस्ट्री काफी बूम पे है, तो गवर्नमेंट ऑफ गुजरात भी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दोनों एंटरप्रेन्योर बनने में काफी ज्यादा जोर दे रहे हैं। तो सोलर इज द बेस्ट ऑप्शन टू गेट एन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। अगर कोई भी स्टूडेंट अपना बिजनेस चालू करना चाहता है तो दे कैन बी एन एंटरप्रेन्योर, लेकिन इसमें जाने के लिए भी स्टूडेंट को 5 to 6 ईयर्स का एक्सपीरियंस चाहिए होता है। सो हैंड्स ऑन वर्क प्रोग्राम की वजह से हम लोग इसमें क्या करते हैं, हर एक स्टूडेंट जो हमारे पास आता है उसको ट्रेन करके उसको नॉलेजेबल बना के हम लोग हर एक वर्टिकल में उनको पास ऑन करते हैं। नेक्स्ट है आपका ऑडिटर, ये आपके एनर्जी ऑडिटर हो गए। अब हर एक इंडस्ट्री में एनर्जी ऑडिटर की जरूरत पड़ती है, मतलब उनकी कोई भी इंडस्ट्री है उसमें एनर्जी कितनी यूज हो रही है तो उसको कम करने के लिए हम लोग ऑडिटर को बुलाते हैं। एनर्जी ऑडिटर की एक एग्जाम होती है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेती है, जिसमें आप लोग अभी शायद तक 5 to 6 ईयर्स के बाद जा पाओगे। इसमें एक एग्जाम लेके आपको एक सर्टिफिकेशन दिया जाता है ताकि आप दूसरे इंडस्ट्रीज में एनर्जी ऑडिट का काम कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका बिलिंग डिपार्टमेंट, अगर कोई भी इंडस्ट्री है उसमें बिलिंग डिपार्टमेंट होता है, जैसे कोई भी सर्विस इंडस्ट्री है, जैसे मेरी प्रोजेक्ट डिपार्टमेंट है प्रतिभा इंजीनियरिंग सर्विसेज, उसकी एक साइट चल रही है 50 किलोमीटर दूर या 100 किलोमीटर दूर, वहां पे कौन से इक्विपमेंट्स लगे हैं, सप्लाई हुआ है, लेबर हुआ है, उसके बिल्स बनाने पड़ते हैं। बिल्स के अंदर सिर्फ बिल्स नहीं बोलते हैं, उसके अंदर इनवॉइस है, बिल्स है, जीआरएन है। जीआरएन मतलब गुड्स रिसीव्ड नंबर, मतलब उसके अंदर प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन करके आपको अकाउंट्स डिपार्टमेंट में देना पड़ता है। अब इसमें इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हम लोग क्यों लेते हैं, जैसे अगर किसी ने एचटी पैनल या एलटी पैनल या केबल्स कुछ मंगाया ये साइट के ऊपर, और बिलिंग डिपार्टमेंट वाले को पता ही नहीं कि केबल्स क्या होता है, केबल ग्लैंड्स क्या है, लग्स क्या है, उसने तो सीधा इंडेंट मार के ईआरपी सिस्टम में डाल दिया कि मैंने 1 लाख रुपीज का केबल मंगाया है, पैनल मंगाया है, लेकिन उसमें उसकी प्रॉपर कैलकुलेशन किसको करना पड़ेगा, बिलिंग डिपार्टमेंट को करना पड़ेगा। अगर 100 किलोमीटर का केबल डाला है तो 100 किलोमीटर की प्राइस कितनी होती है, बिलिंग डिपार्टमेंट को थोड़ा पता होना चाहिए ताकि वो बिल्स इश्यू करेगा और आगे अकाउंट्स के लिए रेस करेगा। नेक्स्ट है आपका ऑटोमेशन इंटीग्रेशन, जैसे आपने वीएफडी सुना होगा, एचएमआई सुना होगा, स्काडा सुना होगा, अब अपग्रेडिंग इंडस्ट्री आ रही है जिसके अंदर भी ऑटोमेशन चल रहा है, तो ऑटोमेशन इंटीग्रेशन आप इसमें बना सकते हैं। लेकिन ऑटोमेशन में जाने से पहले आपके सारे बेसिक्स क्लियर हो जाने चाहिए ताकि आप लोग ऑटोमेशन कर रहे हो तो उसमें आपको परफेक्टली आप ऑटोमेट कर पाओ। जैसे पैनल है मेरे पास, पैनल आपकी कंट्रोल रूम के अंदर रहेगी और मोटर्स कहाँ रहेगा, इंडस्ट्री में रहेगा, तो मोटर आपको कंट्रोल रूम से ऑटोमेट करना है या ऑपरेट करना है, तब कौन से मदद से कर पाओगे, स्काडा से कर पाओगे। सो ऑटोमेशन और इंटीग्रेशन जाने से पहले आपको सारे टेक्निकल फंडामेंटल्स आपको क्लियर होने चाहिए। और हैंड्स ऑन वर्क प्रोग्राम्स में हम लोग स्काडा है आपका, एचएमआई है, ये सारे प्रोग्राम्स हम लोग इसके अंदर करवाते हैं। नेक्स्ट है आपका प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, जैसे मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं अलग अलग साइट्स पे, एक राजस्थान में चल रहा है, एक मद्रास में चल रहा है, एक बैंगलोर में चल रहा है, एक मुंबई में चल रहा है, इन सबको क्या करना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा। तो उसको मैनेज कौन करता है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। अब मैनेज क्या करना पड़ता है, उसकी कॉस्ट, मटेरियल फ्लो, रिसोर्स एलोकेशन, डॉक्यूमेंट्स उसको रिव्यू करने पड़ते हैं, डिजाइन ड्राइंग्स स्पेसिफिकली पहुंचे या नहीं पहुंचे, कॉन्ट्रैक्ट्स रिन्यू हुए हैं प्रॉपर नहीं हुए। अब इसमें जो कोऑर्डिनेट प्रॉपरली कर सकता है, इसमें जैसे कि मुझे 20 से 25 लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करना पड़ता है एक प्रोजेक्ट के लिए, वैसे मेरे पास 10 के 15 प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं मुझे कितने बंदों के साथ कोऑर्डिनेट करके एक प्रोजेक्ट चलाना पड़ता है। सो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन जिसकी मेन कैपेसिटी या स्ट्रेंथ में हो वो स्टूडेंट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में जा सकता है। नेक्स्ट आपका ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस, जैसे आपका कोई भी प्रिवेंटिव मेंटेनेंस हो गया, ब्रेकडाउन मेंटेनेंस हो गया, कोई भी इंडस्ट्री में मेंटेनेंस का डिपार्टमेंट होता है जिसमें आपका मेंटेन करना पड़ता है, रिपेयर करना पड़ता है कोई भी इक्विपमेंट, मोटर हो गया, पैनल्स हो गया, सारे इक्विपमेंट्स को मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है। अब ऑपरेशन मेंटेनेंस ऐसा डिपार्टमेंट है, ग्रीन डिपार्टमेंट है, जहाँ कभी भी इस फंडामेंटल या इस इंजीनियर्स की कमी नहीं होती है, ये दिस इज एन ओवरऑल ग्रीन डिपार्टमेंट, यहाँ पे कभी भी आपको स्टूडेंट्स को निकालते नहीं है, कोई इंजीनियर्स को निकालते नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट, अब डिफरेंट डिफरेंट एमएनसी इंडस्ट्रीज में डिफरेंट डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, आपके एचआर के कॉन्ट्रैक्ट्स हो गए, हमारे लॉजिस्टिक के कॉन्ट्रैक्ट्स हो गए, आपके डिफरेंट डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं हमारे जैसे इंडस्ट्रीज में, आपको एक साइट कंप्लीट करने के लिए टोटल अप्रॉक्सीमेटली 25 to 30 कॉन्ट्रैक्ट्स करने पड़ते हैं। वो सारे कॉन्ट्रैक्ट्स कौन मैनेज करेगा, कॉन्ट्रैक्ट्स मैनेजमेंट। कोई क्वेरी है किसी को अभी तक के लिए, एनी क्वेरी? कैन वी कंटिन्यू? कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं।
नेक्स्ट है आपका लीगल एंड कंप्लायंसेस। अब हर एक इंडस्ट्री पूरी करने के लिए या कोई भी साइट पूरी करने के लिए मुझे सारे लीगल कंप्लायंसेस फॉलो करने पड़ते हैं। जैसे मैं क्रेन यूज कर रहा हूँ तो क्रेन का सर्टिफिकेशन होना चाहिए, उसके स्टैट्यूटरी कंप्लायंसेस होने चाहिए, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक रूल एंड रेगुलेशंस निकाले हैं। अगर आप कोई भी क्रेन यूज कर रहे हैं या कोई भी फराना यूज कर रहे हैं या कोई भी ट्रांसपोर्टेशन टूल यूज कर रहे हैं या कोई भी टूल्स एंड टैकल्स यूज कर रहे हैं उसका प्रॉपर सर्टिफिकेशन होना चाहिए, या कोई मल्टीमीटर यूज कर रहे हैं उसका कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। तो ये सारे लीगल एंड कंप्लायंसेस हमें चेक करने पड़ते हैं साइट पे, जैसे मल्टीमीटर प्रॉपरली कैलिब्रेट हुआ है या नहीं हुआ, अगर मैगर यूज कर रहे हैं तो उसका प्रॉपर कैलिब्रेशन हुआ है या नहीं हुआ, वो सब कौन चेक करेगा? वो लीगल एंड कंप्लायंसेस वाला प्रॉपर बंदा चेक करेगा। नेक्स्ट आपका सेफ्टी इंजीनियर। अगर कोई भी इंडस्ट्री चल रही है उसमें सेफ्टी मैटर करेगा, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रॉपर सेफ्टी रूल्स निकाले हैं। हर एक इंडस्ट्री पे, हर एक साइट पे एक सेफ्टी ऑफिसर होना चाहिए या सेफ्टी इंजीनियर होना चाहिए। तो अगर आप सेफ्टी एक कोर्स आता है, आपने सेफ्टी का कोर्स किया हुआ है, तब आप इसमें एक वर्टिकल बना सकते हैं, इसमें अपना एक करियर बना सकते हैं। थैंक यू, आई एम डन विद द प्रेजेंटेशन राइट नाउ। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी स्टूडेंट्स को कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। आशीष, करण, काफी सारे बंदे, हनोक, गमित, प्रिजल चौधरी, दिवेश, पीयूष चौधरी, सुयशी, कोई डाउट्स है आपको? सो वी कैन आंसर राइट इट नाउ। नयन, चंद्रा, करण, पूजा, राहुल, दिव्याक्षी, दिस इज द वेरी राइट प्लेटफॉर्म, व्हाटएवर डाउट यू हैव यू कैन आस्क। यस, अभी जस्ट हम लोगों ने 25 टू 26 वर्टिकल्स आपको बताए हैं जहाँ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स अपनी करियर बना सकते हैं। क्लियर? अब हैंड्स ऑन वर्क प्रोग्राम्स हम लोग क्या करते हैं, जैसे हमारे पास फ्रेश इंजीनियर्स आते हैं आपकी कॉलेज पास आउट करके, तो हम लोग क्या करते हैं उनको इंडस्ट्री के साथ लिंक करते हैं और उनकी इंडस्ट्री की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं अलग डिफरेंट डिफरेंट वर्टिकल्स में, उनके साथ हम लोग उनको कैलिब्रेट करते हैं या कोरिलेट करते हैं, वो हमारा काम है। एनी क्वेरीज? So Damayanti ma'am, yes Tejas. Any student please ask if you have any query. We will be happy to answer the queries. Damayanti ma'am, I will be leaving the meeting. Kamashki madam will be continuing the lecture, the webinar with the counseling session. Okay sir. Thank you so much sir. Thank you. Okay. Thank you sir. Okay. Thank you sir. सबसे पहले एस एम पटेल इंस्टीट्यूट, तेजस सर एंड दमयंती मैडम को बहुत बहुत थैंक यू। एक वेबिनार के प्लेटफॉर्म थ्रू हम लोग सारे यूथ लोग को मिल रहे हैं, इंजीनियर से बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले मेरे हिसाब से दमयंती मैडम शायद 5-6 महीने से ट्राई कर रहे थे वेबिनार की, लेकिन अल्टीमेटली And with the energetic lady, we will going to hear you for our students' development and enhancement. So thank you and welcome. My pleasure too. अभी मेरा जो सेशन है वो सबसे अलग है और हटके है। आज तक शायद आप लोग ने ऐसे सेशन नहीं लिए हैं। तो व्हाट आफ्टर इंजीनियरिंग, सबसे पहले तो कोविड की सिचुएशन में आप सब स्वस्थ होंगे, आपके फैमिली के लिए भी मेरी प्रेयर है कि आप लोग सब सही मतलब सलामत हो और आगे आने वाली व्यवस्थ के लिए भी अपने आप को प्रिकॉशन करके रखें। अब जो आज का जो सेशन है करियर काउंसिलिंग, अब सर ने बताया कि इंजीनियरिंग के बाद क्या क्या मतलब आपके इंजीनियरिंग की फील्ड में ही कितने कितने वर्टिकल थे, लेकिन मैं थोड़ा अलग बता रही हूँ। सबसे पहले व्हाट इज द करियर, हमने इतनी सारी पढ़ाई क्यों की? जब आपने 10th के बाद 11th 12th साइंस लिया, ए ग्रुप लिया, उसके बाद आपने इंजीनियरिंग, और इंजीनियरिंग में इतनी सारी फैटर्निटी होने के बावजूद आप लोग ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग लिया है, तो
जो बच्चों ने पहले से ये लाइन सिलेक्ट किया है उसको मैं कॉन्ग्रेचुलेट करती हूँ, और शायद उन्होंने कुछ सोच के ही ये लाइन में गए हैं, लेकिन जो मेरा जो एनालिसिस रहा है कि आज के यूथ को नहीं पता है कि आगे क्या करना है, जहाँ जहाँ रास्ता मिलता गया, फ्रेंड्स ने लाइन लिया तो साइंस में चले गए, फ्रेंड्स ने एडमिशन लिया इलेक्ट्रिकल में तो हम इलेक्ट्रिकल में चले गए, या तो हमें दूसरे फील्ड में जाना था उसमें वैकेंसीज नहीं थी इलेक्ट्रिकल में, वैकेंसीज हमने इलेक्ट्रिकल ले लिया, मतलब विदाउट विजन हम लोग आज तक चलते आए. तो नाउ दिस इज द राइट टाइम टू आइडेंटिफाई योर इंटरेस्ट, और आपको अभी आपका रास्ता डिसाइड करना है. अब ये नहीं है कि हम प्लेटफॉर्म पे चले गए और जहाँ पे जो टिकट मिली वो ट्रेन में बैठ के हम अपना करियर बनाएंगे, वी आर नॉट ऑन दैट एज, है ना. तो अब हमें ये तो पता चल रहा है कि हमने इलेक्ट्रिकल लिया है तो ऑब्वियसली अब हम आईटी सेक्टर में काम नहीं कर सकते. तो लेकिन मतलब हमने हमारा एक रीजन पता चला कि अब मुझे दिल्ली जाना है कि बम्बे जाना है, लेकिन उसके लिए भी बहुत सारे ट्रेन है, तो हमें वो डिसाइड करना है. तो वो कैसे डिसाइड करें, हाउ टू डिसाइड. अब जब विमर्शन ने बताया कि इतने इतने सारे सारे वर्टिकल थे, लेकिन आप उसको आइडेंटिफाई कैसे करोगे कि मेरे लिए कौन सा वर्टिकल बेस्ट है. तो सबसे पहले है क्या है कि व्हाट इज द करियर. हम सब बचपन से जो पढ़ाई किया है वो क्यों किया है, कि माँ बाप ने पेरेंट्स ने हमें स्कूल में एडमिशन दे दिया, वो आगे पढ़ते गए, पास होते गए, एग्जाम्स देते गए, नहीं. हम लोग ये एक प्रोफेशनल करियर में है और इसीलिए है कि हम अपने आप को एक रेप्यूटेड पोजिशन में देखना चाहते हैं, कुछ अर्निंग करना चाहते हैं, आइदर बाई जॉब और आइदर बाई बिजनेस, विच आर रेप्यूटेड डेजिग्नेशन पे हम रहते हैं. क्योंकि इंडियन मेंटालिटी, अगर हम फॉरेन में हैं तो हमारे लिए रेप्यूटेड डेजिग्नेशन इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जब तक हम इंडिया में हैं तो हम ये सोचते हैं कि एक रेप्यूटेड पोस्ट पर हमें काम करना है. हम जब इंजीनियर्स को लेते हैं तो वो सोचते हैं कि नहीं, मैं 8 घंटा खड़ा रह के काम नहीं करूँगा, मैं साइड पे नहीं खड़ा रहूँगा, मैं प्लांट पे खड़ा नहीं रहूँगा. तो यहाँ पे मुझे यूथ से बात करनी है कि आप जब कोई भी प्रोफेशनल करियर में जाते हो तो आपको ये सब डेडिकेशन तो देना पड़ता है. जो फील्ड लिया है तो आपको ये पता होना चाहिए, आपको साइड पे काम करना पड़ेगा. फिर अगर आप टाइम की जॉब चाहिए, मैं प्लांट में खड़ा नहीं रह सकता हूँ, मैं धूप में खड़ा नहीं रह सकता हूँ. तो ये सब हमें जब सिलेक्शन करने के बाद से सब सोचना चाहिए कि अगर मैं आईटी इंजीनियरिंग में जाता हूँ तो अभी तो मुझे 99% बैठने की जॉब मिलेगी. लेकिन जब हम अदर देन आईटी इंजीनियरिंग में जाते हैं तो ये सारी चीज़ें भी हमें सोचनी पड़ेगी. लेकिन अब हमने डेस्टिनेशन डिसाइड कर दिया है, अब हम पीछे तो नहीं जा सकते, तो आगे क्या करें. जैसे सब लोग मैंने देखा है कि जॉब मिलने के बावजूद भी वो लोग जॉब नहीं, ब्लाइंडली 3-4-5 साल तक वो गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही है. लेकिन साथ साथ में हमारी कैपेबिलिटी और हम कितना आवर, कितना टाइम, कितनी साल वेस्ट कर रहे हैं उसको भी हमें ध्यान में रखे हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरी कैपेबिलिटी क्या है. नो माइंडसेट, मैं क्या हूँ, मेरे अंदर की पोटेंशियलिटी क्या है. जो मेरी कैपेबिलिटी नहीं है, मैं 18-20 घंटा बैठ के गवर्नमेंट एग्जाम का प्रिपरेशन करके तो मैं और 5 साल मेरा लाइफ का एक्सपीरियंस मिस कर रहा हूँ, है ना. व्हाट इज माई पॉइंट, तो मैं 4-5 पॉइंट बोल रही हूँ कि सबसे पहले हमें गोल किस तरह डिसाइड करना चाहिए कि आज मेरा सैलरी पैकेज क्या है, वो मैं 10 से 15 साल के अंदर मेरी सैलरी पैकेज क्या देखना चाहता हूँ. व्हाट आई वांट टू बी आफ्टर 10-15 ईयर्स, मेरी डेजिग्नेशन क्या होगी, मैं कौन सी ब्रांडेड कंपनी में काम करना चाहता हूँ, या तो मेरा बिजनेस को मैं कहाँ पे ले जाना चाहता हूँ, और मेरा फाइनेंशियल बैकग्राउंड क्या रहेगा. तो सबसे पहले हमें वो एक सर्कल बनाना है डेस्टिनेशन, व्हाट आई वांट टू बी आफ्टर 10 ईयर्स. अगर आज को आप देखोगे कि अभी अभी वो टाइम चला गया कि जहाँ पे जो रास्ता मिला हम चलते गए, अब हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि मुझे बॉम्बे जाना है तो बाय रोड जाना है, बाय ट्रेन जाना है कि बाय फ्लाइट जाना है. जिससे मेरे हिसाब से आप लास्ट ईयर वाले हो या तो पास आउट हो, तो अभी दिस इज बेस्ट टाइम. फिर अगर आप 2-5 साल के बाद सोचोगे तो आगे का आपका जो 5 साल है वो बेस्ट हो जाता है.
तो उसका दो तीन चीज है कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब में जा रहे हो तो गवर्नमेंट में किसको ज्यादा चांसेस मिलता है, जो IITM से NIT से पास आउट से, जो PSU की एग्जाम्स लेके, जो गेट की एग्जाम्स लेते हैं, ठीक है, जो GPSC UPSC में जाते हैं, उसमें भी टेक्निकल एग्जाम्स होती है और नॉन टेक्निकल एग्जाम्स होती है। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम में टेक्निकल लाइन में जा रहे हो तो बेस्ट है, बेस्ट अपॉर्चुनिटीज है, और उसमें आप इन्वेस्ट भी कर रहे हो वो भी सही चीज़ है। लेकिन बहुत सारे लोगों को देखा है क्योंकि आपका मैथ्स अच्छा है, फिजिक्स आपका अच्छा है, तो आप लोग ये सोचते हो कि मैं बैंकिंग ही ट्राई करूँ। जब हम लोग काउंसिल करते हैं, मैं तो लास्ट 15 ईयर्स एज अ करियर काउंसिलर हूँ एक्सक्लूसिवली, तो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है कि लोग वेट करते हैं कि नहीं मुझे अब इंजीनियरिंग के बाद जब बैंकिंग में जाना है, FBI के एग्जाम दे दिया, BOB के एग्जाम दे दिया, आपके लिए इजी रहेगा क्योंकि अपने आपका मैथ्स और फिजिक्स अच्छा है, तो हो सकता है GK अच्छा है, इंग्लिश अच्छा है, तब इजीली आप एग्जाम को क्रैक कर लोगे। लेकिन आपने सोचा है कि सबसे पहले तो जो BCOM वाले स्टूडेंट्स हैं जिनका जे ही चाहिए वो BCOM MCOM करके बैंकिंग सेक्टर में जाए, तो सबसे पहले तो आप उनकी जॉब अपॉर्चुनिटीज को छीन रहे हो। दूसरी चीज़ देखिए, अगर आपको बैंकिंग सेक्टर में ही जाना था तो आपने सोचा कि अपने 5 साल आपके इम्पोर्टेंट टाइम जो इंजीनियरिंग फील्ड में डाला, 11th 12th साइंस में आपने कितनी मेहनत करी है वो आपको पता है, पेरेंट्स के कितने पैसे लगे हैं वो आपको पता है, पढ़ाई आपने कितनी दिन रात की है एज कम्पेयर टू BCOM, आपको पता है कि साइंस में आपने कितनी लेंदी मेहनत करी है। तो इतनी मेहनत करने के बावजूद आप बैंकिंग में क्यों जा रहे हो? अब आपके टेक्निकल लाइन में भी आप गवर्नमेंट एग्जाम में ट्राई कर सकते हो, तो डू नॉट फोकस, आप आपका वर्टिकल चेंज मत करिए। चाहे आप कितने भी पैसे कमा लोगे बेटा आप, लेकिन मुझे याद रखोगे 10 साल के बाद 15 साल के बाद आपको जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा, आपको कहीं ना कहीं ये खनकेगा कि नहीं मैंने तो ये सारी पढ़ाई की थी, मेरा ड्रीम था कि मुझे R&D में जाना था, मुझे टेक्नीशियन लाइन में ये चीज पे जाना था, और आज मैं क्या कर रहा हूँ। तो दोनों पैरामीटर पे आपको ध्यान रखना है। सुशांत सिंह का हमें पता है, वो इतना IIT से अच्छे से पढ़ाई करके उसने फिल्म लाइन में जाने के बाद इतनी मेहनत करने के बाद भी वो एस्ट्रोनॉट के बारे में सोचता था, तो आप समझ रहे हो कि उसका ड्रीम वही पे था कि मुझे कुछ करना है, रिसर्च में जाना है, तो कहीं ना कहीं जॉब सेटिस्फेक्शन आपको नहीं मिलेगा। तो डू नॉट चेंज योर लाइन, आप वर्टिकल चेंज कर सकते हो, आप आपके इंजीनियरिंग फील्ड में फोकस चेंज करो। ये अगर आप प्रोक्योरमेंट में तो नेक्स्ट डेस्टिनेशन में जाओ, साइट इंजीनियरिंग में जाओ, R&D में जाओ, गवर्नमेंट एग्जाम में ध्यान रखो। लेकिन एक बार स्टूडेंट्स से मेरे भी बात हुई कि वो बाइजूस में जॉब कर रहा है, एक बच्चा है आपका सूरत का है, वो कोलाबरा में जॉब कर रहा है, तो मेरे उससे काफ़ी आधे घंटे तक डिस्कस होते हैं, भाई वो चेंज है फोकस। यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल दूंगी, जैसे अभी मैं ऑटो से जब भी मुझे व्हीकल नहीं आता है, मैं बॉम्बे से हूँ, तो मेरा ऑटो वाला है, तो मैं भी ऐसे फोन पे भी आप लोगों से बातें होती है, तो वो बोल रहे थे कि मैडम आप कहेंगे जॉब कितनी की दिलो आपके 12-15 हज़ार की, तो वो ड्राइवर बोल रहा था कि मैडम मैं तो मैकेनिकल इंजीनियर हूँ और पापा की ऑटो चला रहा हूँ, तो उसमें मैं सालाना मतलब महीने का 25-30 हज़ार आराम से कमा लेता हूँ। मेरा ऑटो वाला मुझे बोल रहा है कि मैडम मैं तो महीने का 25-30 हज़ार आराम से कमा रहा हूँ, और आप बच्चों को 12-15-18 हज़ार की स्टार्टिंग की जॉब दे रहे हो। नहीं नहीं सर, ये एग्जाम्पल आपको लाइफ में काम में लगेगा। मैंने उसको बोला कि आज तो ये शुरू की बात है, मैं 6-8 महीने पहले की, जब वो बोल रहा था 25-30 हज़ार कमा रहा हूँ, अब कोविड आ गया, अब कोई बाहर ही नहीं जा रहा है, अब कोई ऑटो में ही नहीं बैठ रहा है, आज जाके वो मेरे घर के बाहर सब्जी की लड़ी कर रहा है, आप समझ रहे हो? तो जब आप अभी 12-15-18 हज़ार अगर आप स्टार्टिंग में देख रहे हो, तो ऑब्वियसली एज अ फ्रेशर आप लोग डेस्परेट होते हो कि सैलरी कैसे इंजीनियर्स को अभी कम मिल रहा है, लेकिन शुरुआत में है आप फ्रेशर्स हो, लेकिन नेक्स्ट ईयर जब आप कन्फर्म हो जाते हो उसके 2-3 साल के बाद अगर आप जम मारते हो एक्सपीरियंस के बाद, तो आप फिर वो सोचो कि आप 8 से 15, 15 से 25, 25 से 30 और 10 साल के बाद आप एवरेज का 25% एवरेज मिनिमम राइज होता है 1 से 2 साल में, तब 10 साल के बाद कहाँ पे हो सकते हो। तो कभी सोटर बोलते मत जाइएगा। जो अभी स्टूडेंट एजुकेशन की जो एप्लीकेशन बन रही है, स्टार्टिंग में वो लोग 1-1 लाख रुपया दे रहे हैं, लेकिन कितना हायर प्रेशर से, वो मार्केटिंग टाइप की जॉब होगी, तो आप अगर आपको मार्केटिंग में इंटरेस्ट है तो आपके इंजीनियरिंग कंपनी के मार्केटिंग में जाइए,
फिर आप देखिए आपका ग्रोथ कहाँ से होता है। तो यहाँ पर मैं आपको फोकस करूंगी, डू नॉट चेंज योर फोकस। मतलब मुझे बॉम्बे जाना है, कभी मुझे दिल्ली की ट्रेन में जगह थी, कभी दिल्ली चला गया, मैं दिल्ली जाके क्या करूँगा, तो वो आपको पता होना चाहिए। कि वो थोड़े दिन घूमने के बाद आपको लगेगा कि नहीं मुझे तो बॉम्बे जाना था, मुझे गोवा जाना था, मुझे सिर्फ रोपे जाना था। तो ये आज आपको पहले बैठ के आपका डेस्टिनेशन डिसाइड करो, आपका गोल डिसाइड करो। उसके बाद मैंने बताया गवर्नमेंट एग्जाम के बाद आप एमकॉम, आप एमटेक कर सकते हो, एमटेक कर सकते हो, एमबीए कर सकते हो। एमबीए में एचआर, फाइनेंस, मार्केटिंग, बहुत सारे सेक्टर्स हैं, तो एमबीए आप कर सकते हो। लेकिन मैंने बताया कि आप बैंकिंग में नहीं जा सकते हो, लेकिन एमबीए करके आप आपकी कंपनी में, आपकी इंजीनियरिंग कंपनी में आप एमबीए के बेस पे अच्छी सी जॉब में भी आप ज्वाइन कर सकते हो। उसके साथ साथ में आप एनआईआरएस एक गवर्नमेंट की वेबसाइट है, आप उसमें सर्च करिएगा, उसमें बहुत सारी प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज है आपकी इंजीनियरिंग के रिलेटेड। उसके बाद आप एलएलबी कर सकते हो, कोई भी ग्रेजुएशन के बाद आप एलएलबी करोगे तो जो भी इंजीनियरिंग कंपनीज है जहाँ पे लीगल डिपार्टमेंट है वहाँ पे आपको इजी रिक्रूटमेंट है। रदर देन गोइंग टू बैंकिंग और अदर सेक्टर, आप अगर आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स है, आर्ग्यूमेंटिंग स्किल है, तो आप गो फॉर एलएलबी, एलएलएम कर सकते हो। दो साल का अगर आप एमटेक करो या तो आप एलएलबी करो, तो आप आपकी इंजीनियरिंग कंपनी के अंदर उसमें स्पेशलाइजेशन लेके एलएलबी करके आप कंपनी के लीगल एडवाइजर बन सकते हो। साथ साथ में आप अगर प्रोफेसर बनना चाहते हो, फिजिक्स और मैथ्स आपका अच्छा है, तो आप या तो 11th 12th साइंस में टीचिंग में जा सकते हो मैथ्स और फिजिक्स में, या तो आप नेट की एग्जाम दे के आप प्रोफेसर में भी जा सकते हो। तो भी एक आपको रेप्यूटेड डेजिग्नेटेड जॉब मिलेगी, करेक्ट? आई होप कि आप लोग, और आपको भी पूछना चाहते हो तो आप पूछ सकते हो मुझे बीच में भी। तो आज का मेरा जो मेन पर्पस है कि आप इंजीनियरिंग के बाद जो लोग लाइन चेंज करते हो, इसलिए मैं यह जोर से भारपूर्वक बोलना चाहती हूँ, डू नॉट चेंज योर थॉट्स। अनलेस एंड अनटिल आपका पेरेंट्स का बिजनेस है, अगर आप चाहते हो कि नहीं अब मुझे ये छोटे पापा के बिजनेस में जाना है, देन इट्स ओके। लेकिन फिर भी एक बार ये सोचना कि आप कौन से लाइफ में जा सकते हो। प्लस प्राइवेट जॉब्स है वो आप सबको पता है, लेकिन अब मैं जो बात करने जा रही हूँ कि अभी का जो रिसेप्शन आपको देखा है कि इंजीनियरिंग के बाद जॉब नहीं मिल रही है, जैसे मेडिकल में क्या होता है, जितना भी थियोरेटिकल नॉलेज, प्रैक्टिकल नॉलेज आपके लिए कम मिलता है। मैडम आपकी आवाज नहीं आ रही है। मैडम आप अभी आ रही है? हाँ, लेकिन हाय। हाँ, यस मैम। ओके, तो मतलब अभी तक आवाज नहीं आई थी? नहीं आ रही मैम, क्लियर नहीं आ रही। ठीक है, अब आप कह रहे हैं, यहाँ पे मेरा पॉइंट ये है कि आपको अपने आप को स्किल्स को ऐड करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल्स को आपको डेवलप करना पड़ेगा। जैसे एम कॉम के साथ साथ में उसको मैम, आई थिंक लिटिल वॉइस ब्रेकिंग इज देयर फ्रॉम योर एंड। ओके ओके ओके, वन मिनट।
ठीक है अभी यस मैम यस मैम एंड मैम इन बिटवीन वन क्वेश्चन रेज फ्रॉम तेजस कर्णवीर मैम इफ नेसेसरी टू स्पीक इन इंग्लिश ड्यूरिंग इंटरव्यू सो मैम प्लीज मैं उसको भी हाईलाइट कर रही हूँ एक बार टेक्निकल स्किल की बात कर लो तो टेक्निकल स्किल्स में क्या होता है जैसे भी आपके तो पता है कि सॉफ्टवेयर में भी आजकल लोग स्काडा वीएफबी वो सब डिजाइनिंग का करते हैं लेकिन साथ साथ में जो सर ने बताया कि क्योंकि हम लोग त्रिवेदी इंस्टीट्यूट से जुड़े हैं तो गुजरात गवर्नमेंट और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पीएम का जो स्किल इंडिया मिशन है उसके अंतर्गत हम लोग ने ये अप्रूवल लिया हुआ है और हैंड्स ऑन वर्क यहाँ पे हम सिर्फ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आप लोगों को सिखाते हैं जिसमें सारी पैनल्स एसटी पैनल एलटी पैनल मॉडल्स ऑटोमेशन ट्रांसफॉर्मर सोलर पैनल्स ये सारे के सारे इंडस्ट्रियल मेंटर थ्रू लाइव प्रैक्टिकल स्किल करवाते हैं 5 to 6 वीक का और जीटीयू सर्टिफिकेट प्रोग्राम है सीएम रूपाणी सर ने उसका ओपनिंग किया था 3 साल पहले अभी भी 4th बैच चालू है 5 to 6 वीक का प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम है और कोई जॉब करता है तो सिर्फ 5000 में ऑनलाइन में 50 वीडियो लेक्चर्स का भी राइट से और किसी को ऑफलाइन में करना है मतलब प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करना है तो 20,000 उसकी कोर्स फीस है मैं सिर्फ आपको ब्रीफ कर रही हूँ जरूरी नहीं है कि आज मैं जुड़ी हुई मैं उसके बारे में बात करूँ आज का जो मेरा मोटो है हाउ टू सिलेक्ट योर करियर ऑप्शन ठीक है लेकिन ऐसे जो आप स्किल ट्रेनिंग के प्रोग्राम करोगे तो मैं खुद ही इंटरव्यू टेक क्योंकि मैं इंजीनियर नहीं हूँ सबसे पहले क्लियर कर दूँ तो मैं ये सारे टेक्निकल लाइंस तो नहीं पढ़ाती हूँ लेकिन मैं इतने मेरा जो एक्सपीरियंस है और MBA से लेके फिजियोथेरेपी 11th 12th एट की GEE का पूरा कोऑर्डिनेशन करते करते आज मैं यहाँ पे एज अ सेंटर हूँ तो इंटरव्यू टेक्निक्स के भी मैं ही टॉपिक्स वगैरह वहाँ पर भी पढ़ाती हूँ तो जरूरी नहीं है कि हमें हिंदी में ही बोलना है कि इंग्लिश में बोलना है लेकिन हाँ शुरुआत आप इंग्लिश में करो फिर वी टेक परमिशन सर कैन आई स्पीक इन माई गुजराती और माई लोकल लैंग्वेज या तो अगर सामने वाला क्योंकि नॉन गुजराती होगा तो हिंदी एटलीस्ट आप लोगों को अच्छा रहेगा अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हो तो आप हिंदी में ही बोलो और स्पेशल अगर आप गुजराती में इंटरव्यू देते हो तो ज़रूरी नहीं है कि आपको इंग्लिश में ही इंटरव्यू देना है लेकिन इंटरव्यू में बहुत सारी चीज़ें मायने करती है अगर मैं इंटरव्यू में बैठी हूँ और अगर आपने स्पोर्ट्स शूज टी शर्ट पहन के आए हो तो विदाउट टेकिंग इंटरव्यू में सबसे पहले आपको -5 पॉइंट दे देती हूँ ये सारी बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए कि चाहे आप कौन से भी प्रोफाइल के लिए जा रहे हो लेकिन अगर आप इंटरव्यू में जा रहे हो एक्सेप्ट कॉल सेंटर ये प्रोफेशनल अटायर इज मस्ट टाई नहीं भी पहनते हो तो एटलीस्ट सोबर शर्ट फॉर्मल पैंट और प्रोफेशनल शूज लेकिन अगर आपने स्पोर्ट्स शूज पहना है और टी शर्ट पहनी है जेब में ऊपर मोबाइल है तो -5 पॉइंट दे दूंगी क्योंकि कोई भी बिजनेस या तो कोई भी कंपनी ये चाहेगी क्योंकि आपसे उनकी कंपनी की ब्रांड बनती है अगर आज मैं यहाँ पे आपको इंटरव्यू आपका सेशन ले करेक्ट तो ड्रेसिंग अटायर योर स्पीच इज इम्पोर्टेंट इंटरव्यू में कभी भी कोई भी ये नहीं पूछता है चैप्टर में आपने ये सब्जेक्ट के अंदर फिफ्थ चैप्टर में आपने क्या पढ़ाई थी बाकी वो आपका कॉन्फिडेंट आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स और आपका एंथुजियाज्म पे जाता है आपकी लर्निंग एबिलिटी क्या है वो आप कंपनी के लिए कितने 2-3 साल 5 साल लाइफ टाइम काम करने के लिए तैयार हो उनको एक वो कमिटमेंट चाहिए राइट तो ये सारी चीजें भी उसमें इम्पोर्टेंट होती है लेकिन एक बंदे ने अभी लास्ट इंटरव्यू में बोला कि मैं कब जॉब छोड़ सकता हूँ अगर आप ये क्वेश्चन पूछते हो तो कोई कंपनी आपको जॉब नहीं देगी वो आपको क्या एक्सपीरियंस देगी ताकि वो आपको ट्रेनिंग देगी तो आप उसके बाद 2 साल 5 साल काम करोगे और आज इसीलिए कंपनी का जिससे बाकी रोज के 2 कंपनी का मेरे पे फोन आता है कि मैडम हमें आपके स्टूडेंट चाहिए हैंड्स ऑन वर्क वाले 10 कैंडिडेट चाहिए और कंपनी डायरेक्टली हमारे स्टूडेंट्स को क्यों उठा रही है क्योंकि सबसे पहले उनको पता है कि अगर उसने हमारे वहाँ से ट्रेनिंग लिया है तो उसको इंडस्ट्री में जाके ट्रेनिंग लेने की जरूरत बहुत कम रहती है सिर्फ बेसिक ट्रेनिंग के जो भी इंस्ट्रूमेंट है उनके रिलेटेड लेनी है यू आर रेडी टू जॉब
और इसीलिए आज कंपनी बॉन्ड करवा रही है। बॉन्ड इसीलिए करवा रही है कि 2-3 महीने का एक्सपीरियंस के बाद या 1-2 साल के एक्सपीरियंस के बाद आज के जो यंग जनरेशन के जो स्टूडेंट है कैंडिडेट्स है वो जल्दी से मार देते हैं। एटलीस्ट अगर आप कोई भी नई कंपनी में जाना चाहते हो गिव योर मिनिमम 3-5 ईयर्स फिर वो एक्सपीरियंस का बेस आप आगे जाओगे तो देन स्काई इज नो लिमिट है ना। ऐसे बहुत सारी चीजें होती है लेकिन आज का जो मेन क्वेरीज है आप एम टेक कर सकते हो गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हो लेकिन उसके लिए ऐसा नहीं कि 2-5-10 साल आप वेस्ट करते हो। एटलीस्ट आप यहाँ पे ज्यादा स्ट्रेस नहीं है वो जॉब लेते जाओ और फिर सैटरडे संडे ज्यादा मेहनत करके पढ़ाई करो। तो अगर आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं भी मिलती है तो साइड बाय साइड आपका ये 3-5 साल का आपका एक्सपीरियंस आपको काम में लगता है ठीक है। दूसरा अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब करना चाहते हो तो डू नॉट मतलब पैकेज से कंपेयर मत करें। पहले सबसे आपको आज के रिसेशन में जॉब मिलनी जरूरी है तो उसके लिए आप शुरू में ये मत सोचो क्योंकि मुझे भी कभी लगता है जब मैं सुनती हूँ कि 10,000-12,000 का पैकेज मिलता है तो मुझे खुद को भी ये लगता है कि बच्चा अगर इंजीनियरिंग बनता है तो सिर्फ इतने से शुरुआत होती है। लेकिन फिर आगे जाके मैंने पूरा रिसर्च किया कि नहीं 3-5 साल के बाद दे आर गेटिंग 50,000। और मैंने हमारी प्रतिभा इंजीनियरिंग और त्रिवेदी में जो भी स्टाफ है वो मैंने उनसे बात करती हूँ तो मुझे पता है कि वो लोग आज कितनी सैलरी पैकेज में है। तो फिर मैं श्योर हुई कि नहीं सही बात है कि अगर शुरू में कम है लेकिन 3-5 साल के बाद अगर आप जाओगे तो फिर वो आपका टाइम होगा कि आपको फिर इंटरव्यू देना नहीं आपको कंपनी का इंटरव्यू लेना है कि मुझे क्या दोगे मेरा क्या टाइम होगा। आज ये एज में मैं इंटरव्यू लेती हूँ कि HR पॉलिसी क्या है मुझे कितना टाइम मिलेगा मैं इतने से कम सैलरी में काम नहीं करूँगी तो वो एक एटीट्यूड बनता है जब आपके पास एक स्किल आती है करेक्ट। तो मैंने बताया कि LLB आप कर सकते हो और आप MTech करके फिर नेट की एग्जाम देके या तो टेट की एग्जाम देके टीचिंग में जा सकते हो प्रोफेसर में जा सकते हो आप आपके खुद के 11th-12th के कॉमर्स के अरे साइंस के फिजिक्स के उसके क्लास भी आप खोल सकते हो अगर किसी को टीचिंग में इंटरेस्ट है किसी का कम्युनिकेशन स्किल बहुत बढ़िया है तो यू कैन ओपन फॉर टीचिंग लाइन ठीक है। और प्राइवेट जॉब तो है ही है लेकिन बस मेरी यहाँ पे एक ही रिक्वेस्ट है डू नॉट चेंज योर गोल। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग किया है तो उसी पे बहुत सारे वर्टिकल्स है वो किसी को है मेरा नंबर आप आपके इंस्टीट्यूट से ले सकते हो और आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो मेरा नंबर मेरे पास ही रहता है एंड इट्स माय प्लेजर टू हेल्प द यूथ ठीक है। और विथ योर परमिशन अगर सर आप चाहे तो त्रिवेदी इंस्टीट्यूट के बारे में भी अगर आप कुछ हैंड्स ऑन वर्क के बारे में रिपीट कर दूँ ऑनलाइन कोर्स कोई भी करना चाहता है 5,000 रुपीज में 50 से भी ज़्यादा वीडियो लेक्चर्स है और वो भी लाइव बनाए गए वीडियो लेक्चर्स है और जिसको भी हैंड्स ऑन वर्क के प्रैक्टिकल सेशंस में जाना है 5-6 वीक का GTU सर्टिफिकेट प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम थ्रू इंडस्ट्रियल मेंटर्स और नियर भरूच और के पास में हमारा सेंटर है और वहीं पे हमारा ये क्लासेस चलते हैं। और अगर मैम सॉरी टू इंटरप्ट मैम सॉरी टू इंटरप्ट वेरी नाइस सेशन इज गोइंग ऑन बट स्टूडेंट्स फेस टू क्वेश्चन फ्रॉम वन क्वेश्चन कमिंग फ्रॉम तेजस रिगार्डिंग द लैंग्वेज ही इज टेलिंग दैट मैम इफ माय इंटरव्यू इज रूट सो देयर आर मेनी साउथ इंडियन पीपल दे कांट अंडरस्टैंड हिंदी वेल सो इन दैट सिचुएशन हाउ टू डील विद सो मैम प्लीज शेयर योर एक्सपीरियंस एंड वन मिहिर चरीवाला हैविंग अ क्वेश्चन that yeah. madam recently Trivedi industry available training for pass out students so please ma'am have some light on that. Yeah, Trivedi institute is giving training to pass out and last semester students so aur sabse pehle to abhi main batana bhul gayi abhi aap logo ka jo internship project hai to abhi next month se hum log jo last semester wale jo students hai unke liye paid internship program bhi hum leke aaye hain और इंटर्नशिप में यही सारे कोर्सेस है सिर्फ उसमें आपको GTU सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा प्रोग्राम यही है हैंड्स ऑन वर्क प्योरली प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोग्राम लाइव मशीनरी पे 1-to-1 आप काम सीखोगे करोगे लेकिन सिर्फ उसमें हम आपको इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट भी देंगे ताकि वो आगे जाके आपको जॉब में भी
आप दिखा सकते हो कि मैंने हैंडसम वर्क का इंटर्नशिप प्रोग्राम किया हुआ है, ठीक है। वो पास आउट स्टूडेंट भी कर सकते हैं और लास्ट टाइम वाले और जो फ्रेशर्स है वो भी कर सकते हैं। दूसरा जो आपका जो क्वेरी था साउथ इंडियन वाले, तो सबसे पहले मुझे यही दुख भी हो रहा है क्योंकि हम लोग गुजराती के जो बच्चे हैं ना वो थोड़े से पीछे पड़ गए, तो गुजरात में साउथ इंडियंस बहुत आ गए, सॉरी अपने वहाँ भी होंगे लेकिन हम गुजरात वाले कहीं ना कहीं पीछे हुए हैं। तो हमें ये स्किल को भी डेवलप करना है कि हम लोग भी पढ़ लिख के, ऐसा नहीं कि सिर्फ फॉरेन जाके ही हम सब कुछ कर सकते, इंडिया में रहके भी हम बहुत कुछ कर सकते थे। तो आपको इंग्लिश तो थोड़ा बहुत बेसिक, आप इंटरव्यू सेशंस यूट्यूब पे बहुत सारे आते हैं, या तो आप स्पोकन इंग्लिश का अगर बीच में टाइम मिलता है तो 1.5 से 2 महीने का स्पोकन इंग्लिश का कोई भी कोर्स है तो आपको करना भी चाहिए, क्योंकि इंग्लिश अभी कंपलसरी भी हो चुका है और आपको लग रहा है कि आपको दिक्कत आगे जाके जॉब में आएगी, आगे नहीं तो कहीं भी इंग्लिश सीखा हुआ कहीं वेस्ट नहीं जाते है। तो मेरे हिसाब से आपको शॉर्ट टर्म कोर्सेस कर लेने चाहिए स्पोकन इंग्लिश के, सिर्फ इतना बेसिक तो भी हमें। हाँ राइट मैम, मैम वेरी नाइस एंड वेरी आई ओपनिंग आंसर्स, रियली आई एम ट्रूली अग्री विद मैम डियर स्टूडेंट, because the thing is that here ma'am I want to throw some light to support your statements. No doubt me myself Tejas sir, we move, so many faculties are from Gujarati medium, right? But the thing is that we develop ourselves, like we have to talk with our colleagues, our friends, where initially they will laugh on our English, right? But we have to do practice. Don't shame to speak in English. If any sentence is wrong, your grammar is not proper, so don't feel like a shameful that what people will think on me, that he or she don't have a knowledge of English and his pronunciation is not that much good. So please remove all the fear. Main sabhi bachchon se yahi kahungi ki koi bhi bachcha पहले से सीख के नहीं आता है, वी ऑल आर फ्रॉम गुजराती मीडियम, ओके, बट हमने खुद को ऐसे डेवलप किया कि छोटी छोटी बातों पे इंग्लिश बोलना, ग्रुप डिस्कशन इंग्लिश में करना, कुछ वर्ड्स होते हैं कि जो हम अच्छे से नहीं बोल पाते हैं या कुछ लंबे सेंटेंस हम नहीं बोल पाते हैं, तो पहले थोड़ा स्किल ऐसे डेवलप करो। आप घर में थोड़ा बहुत बोलोगे तो आपके पेरेंट्स भी खुश होंगे कि यस माय सन एंड डॉटर इज डूइंग इंजीनियरिंग एंड हैविंग सम स्किल, सो दे विल आल्सो फील प्राउड। अपने फ्रेंड सर्कल में थोड़ा इंग्लिश बोलने की कोशिश करो, एंड राइट नाउ एवरीथिंग इज अवेलेबल ऑन गूगल, राइट? सो फ्रॉम दैट आल्सो यू कैन हियर एंड यू कैन प्रोनाउंस, यू कैन लर्न फ्रॉम गूगल आल्सो। सो लैंग्वेज कभी भी है ना हमारे लिए करियर में कभी भी वो स्ट्रगल नहीं हो सकता, वाई? बिकॉज देर आर सो मैनी पीपल फ्रॉम गुजरात एंड गुजराती, दे आर वेरी नाइसली डीलिंग इन इसरो इन वेरियस वेरी गुड पोस्ट। अब इसरो में हमारे बहुत सारे गुजराती स्टूडेंट्स भी है, बहुत सारे गुजराती है, देर बैकग्राउंड फ्रॉम गुजराती फैमिलीज, दे आर फ्रॉम गुजराती मीडियम, बट दो दे आर वेरी नाइसली हैंडलिंग इसरोज वेरियस पोस्ट एट अ टेक्निकल लेवल, ओके। तो अगर हमारा पोस्टिंग पूरे इंडिया में कहीं भी हो, राइट, सो लैंग्वेज के लिए हमें पीछे पढ़ना या लैंग्वेज के लिए हमें ऐसा सोचना कि अगर भाई मेरा किसी दूसरे स्टेट में होता है तो वहाँ पे मुझे लैंग्वेज का प्रॉब्लम है, तो वो तो हमें नहीं ही सोचना चाहिए। एंड सेकेंड मैटर, जैसे कि मैम ने कहा कि राइट नाउ रिसेशन एंड कोविड की वजह से पूरे वर्ल्ड में थोड़ा बहुत जॉब एंड एवरीथिंग का प्रॉब्लम है, राइट? दैट वी हैव टू एक्सेप्ट, एंड वॉट एवर योर स्टार्टिंग पैकेज दैट वी हैव टू एक्सेप्ट, वाई? बिकॉज वेरी इनिशियली वी आर लर्निंग, हम लर्न कर रहे हैं और हम अर्निंग भी कर रहे हैं, राइट? सो दिस इज द वेरी वेरी गुड थिंग, सो वी हैव टू टेक इट पॉजिटिव। इट विल बी नॉट लाइक दैट योर स्टार्टिंग सैलरी विल बी 8,000, 10,000, 12,000 एंड यू हैव टू डील विद दैट लाइफ लॉन्ग, दैट विल बी नॉट द थिंग, राइट? सो विद द वेरी बेसिक पे, विद द वेरी लो सैलरी, यू आर गोइंग टू लर्न समथिंग फॉर योर डेवलपमेंट, एंड आफ्टर योर वन स्टेज यू कैन डिमांड मोर मनी। And the ma'am told that don't jump from here and there, just stick at one place, learn from that place properly, prove yourself at that place, so that company will give you more money and good post and good promotion. Right, ma'am? Right, yes. And one student, 1 to 2 students WhatsApp me that in Trivedi industry, is there any internship or trainee positions are there where our pass out electrical students can apply and they can get any stipend during the internship training? Is there any opportunity?
Yes. I will send my email ID and you just give me the resumes and we will go for it. No issues. So sweet of you, ma'am. Tejas sir, if you got any question query, Ashish sir, if you got any question query from students, so please interact with ma'am. Ma'am is a very like a thoughtful person. She will enhance our knowledge too, so we can guide students and we can do validate for students. Okay, madam, thank you. Any student, any query? If you ask any questions to ma'am, please ask. Roshan, any query, any questions? Nayan? Please ask any question. सर अभी जो आपके पाकिस्तान के जो स्टूडेंट्स हैं ना और किसी को इंटर्नशिप के बारे में है तो उनको बोल दीजिएगा कि 2 months का इंटर्नशिप प्रोजेक्ट रहेगा अपने वहाँ विद सर्टिफिकेट मिलेगा लेकिन उनको वहाँ पे जैसे कंपनी वाले क्या करते हैं कि सिर्फ सर्टिफिकेट दे देते हैं वो लोग कोई ट्रेनिंग नहीं देते हम लोग फीस तो वही लेंगे 20,000 rupees लेकिन उसमें ये पूरा जो हमारा हैंडसन वर्क प्रोग्राम है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग तो रेडी टू जॉब वाले पूरी ट्रेनिंग हम उनको इंटर्नशिप में ही सिखा देंगे और वहीं से उनका हो सकेगा तो जैसे आपके वहाँ से भी कैंपस प्लेसमेंट होगा और हम भी हेल्प करेंगे उनको प्लेसमेंट के लिए जैसे उनकी डिग्री आएगी तो उनके हाथ में प्लेसमेंट अपना हो जाएगा तो पेड इंटर्नशिप प्रोग्राम भी हमने शुरू किया है और जो पास आउट है उनके लिए GTU सर्टिफिकेट वाला प्रोग्राम मिलेगा तो उनको एक एडोन डी सर्टिफिकेट मिल रहा है और जो रनिंग स्टूडेंट है उनको इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट मिल रहा है प्रोग्राम विल बी द सेम We have gone through brochure, so we are also planning to do such type of things with Trivedi industry. But right now, a few students seeking, they are talented also and they are very good and they are passed out. I mean, so they just completed their B. So they are seeking if there is any opportunity as a trainee. So ma'am, can we send that resume to you, right? Yeah. On this, my WhatsApp number or in my email ID. Sure. So, Tejas sir, once again you ask students if they are having any query, then it is okay. Take a few queries and if no any queries, then please proceed with the vote of thanks to ma'am for such a nice session and then we can move ahead by closing the session, sir. Okay, madam. Okay. Student, any questions? Related to training, any career, okay? If any question related to training, career, to ask to our speaker. Praveen, any question? Okay, madam, if any student have a question, we can contact directly through the WhatsApp or through the contact number. Thank you. If a student want to training or internship, so then I will call back or contact with you. Okay, thank you, madam, for the give us such a good webinar. So I would like to thank our guest webinar, Mr. Vimal Duhana sir and Rugani Mehta madam. And today's webinar was a full knowledge of an interesting thing. It gave deep insight into the topic and also relevant to some interesting fact. I am pretty sure that the precious knowledge but that gave us definitely help to our students for their bright future. Once again, I'd like to thank our speaker and so also thank you to our speaker for the taking out time for their busy schedule and enlightening us with the knowledge. Thank you so much, madam. And if in future help, we directly contact with you, madam. Thank you. Okay, madam. Thank you. Thank you.
अभी स्टॉप करो ना, स्टॉप रिकॉर्डिंग करो ना।